Click on subscribe button and press bell icon for daily recipe. अगर आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो आप बाजार के छोले भटूरे भूल जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं छोले भटूरे, जिसके लिए हमें चीज़ें चाहिए। सबसे पहले हम भटूरों का आटा तैयार करेंगे, तो उसके लिए हमें चीज़ें चाहिए। मैदा लिए हमने 300 ग्राम, कप्स में होगा 2.5 कप। दही लिए हमने 6 टेबल स्पून। सूजी लिए हमने 3 टेबल स्पून। नमक लिए हमने ½ टी स्पून। पाउडर शुगर लिए हमने 1 टी स्पून। बेकिंग पाउडर लिए हमने ½ टी स्पून। बेकिंग सोडा लिए हमने ½ टी स्पून। अजवाइन लिए हमने 1/4 टी स्पून। ऑयल लेंगे हम 3 टेबल स्पून और हस्बे ज़रूरत पानी लेंगे। मैदे में डालेंगे हम सूजी, नमक, पाउडर शुगर, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, अजवाइन। अब इन चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे ऑयल और ऑयल को अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरह। इस तरह हाथ में पकड़ के इसे इस तरह करते जाएंगे। अच्छे से मिला लें ऑयल को इन सब चीज़ों के साथ। अब इसमें डाल देंगे दही और इसे गूंद लेंगे। दही को मिक्स करेंगे। दही अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो इसमें हम डाल देंगे पानी और इसे पानी से हम गूंद लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे हम इसमें और इसे गूंद लेंगे। आटे को हमने ज़्यादा सख्त नहीं गूंदना, आटे को हमने सॉफ्ट गूंदना है। अब इसे अच्छे से हम 5 मिनट तक गूंद लेंगे। अच्छे से हमने आटे को गूंद लिया। अब इसे हम कवर करके रखेंगे तकरीबन 4 घंटे के लिए। ये देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट आटा मैंने गूंदा है। अब इसे हम रख देंगे एक बॉल में, इसे कवर कर दें। 4 घंटे के लिए इसे छोड़ दें रूम टेम्परेचर पे। ये फूल के तैयार हो जाएगा। जब तक हमारा आटा अच्छे से फूल के तैयार हो जाता है उतनी देर हम छोले तैयार करते हैं। तो छोले तैयार करने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, हमने ये 250 ग्राम छोले और इनको हमने ओवरनाइट भिगो के सोडा लगा के रख दिया और सुबह हमने इसे बॉईल कर लिया। तो इन्हें हमने अच्छे से बॉईल कर लिया। ये देखें कितने अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। तो प्याज चाहिए हमने 1 अदद कटा हुआ। नारदाना चाहिए हमें कुटा हुआ 1 टेबल स्पून। दही चाहिए हमें 3 टेबल स्पून। 1 अदद हरी मिर्च चाहिए हमें। हस्बे ज़रूरत कटा हुआ हरा धनिया चाहिए हमें। अदरक का पेस्ट चाहिए हमें 1 टीस्पून। नमक चाहिए हस्बे ज़रूरत। लाल मिर्च पाउडर चाहिए 1.5 टीस्पून। खटाई पाउडर चाहिए हमें 1 टेबल स्पून। गरम मसाला पाउडर चाहिए हमें 1 टीस्पून और ऑयल चाहिए हमें 3 टेबल स्पून। अगर आपके पास खटाई पाउडर नहीं है तो आप मत यूज़ करें, आप ऐसे भी बना सकते हैं भटूरों के छोले। अब बर्तन में हम ऑयल डाल देंगे, साथ ही इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे और इनको हमने लाइट पिंक फ्राई करना है। प्याज लाइट पिंक हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे अदरक का पेस्ट और इसको मिक्स करेंगे। साथ इसमें डालेंगे नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और इसे करेंगे मिक्स। थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें। ये वही पानी है जो इसमें हमने चने बॉईल किए थे। थोड़ा सा डाल दिया और इसको मिक्स किया।
और इसे कवर करके तकरीबन 3 मिनट तक हम कुक करेंगे। तीन मिनट हो चुके हैं। अब इसे कवर उठा के देखेंगे। ये देखें प्याज सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे बॉईल किए हुए चने, पानी के समेत डाल देंगे इसे और इसको अच्छे से हम भूनेंगे। अब तकरीबन हम 5 मिनट तक इसकी भुनाई करेंगे। हाई फ्लेम पे हमने चनों की भुनाई की अच्छे से। अब हम इसमें डालेंगे खटाई पाउडर, मिक्स करेंगे। अब फ्लेम को कर देंगे मीडियम और इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर, मिक्स करेंगे। और इसमें डालेंगे 1 कप पानी, मिक्स करें इसे और इसे कवर करके हम पकाएंगे तकरीबन 10 मिनट। 10 मिनट हो चुके हैं। चने जो हैं वो अच्छे से कुक हो चुके हैं, ये देखें। अब हम इसमें डालेंगे कुटा हुआ अनारदाना, मिक्स करेंगे। दही, कटा हुआ हरा धनिया, कटी हुई हरी मिर्च। फ्लेम को कर देंगे हम बंद। तो तैयार है हमारे भटूरों के छोले। अब इसे हम सर्विंग के लिए निकाल लेंगे। भटूरों के छोले तैयार हैं। अब हम भटूरे तैयार करेंगे। 4 घंटे हो चुके हैं। आटा हमारा अच्छे से फूल चुका है, ये देखें अच्छे से फूल चुका है। अब हम इसके पेड़े बना के भटूरे तैयार कर लेंगे। अब इसे अच्छे से थोड़ा सा मसल लें। और खुश्क मैदा लगाएं हाथ पे और इसके छोटे छोटे पेड़े बना लें। इतने साइज के पेड़े बना लें। इस तरह पेड़े बना के हम रखते जाएंगे। इसी तरह सारे बना लेंगे हम। पेड़े हमने बना लिए। अब हम इसको बेल के भटूरों को फ्राई करेंगे। पहले वाला पेड़ा उठाएंगे, थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और इसको इस तरह उंगलियों के साथ इस तरह कर लेंगे। और इसको बेल लेंगे। ये हमने बेल लिया। अब इसे हाथ से बड़ा करके हम ऑयल में फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से बड़ा करें। फ्लेम को आपने फुल रखना है और ऑयल को अपने अच्छे से गर्म करना है। इतना अच्छा गर्म हो कि जब हम भटूरों को डालें तो वो फूल के ऊपर आ जाए। तो इसको हम डाल देंगे। साइड चेंज। निकाल लेंगे इसे। ये तैयार है और बाकी के जो बचे उन्हें भी हम तैयार कर लेंगे। इसी तरह हमने एक और बना लिया, इसे भी हमने रख दिया। तो तैयार है हमारे भटूरे। तैयार हैं छोले भटूरे, बहुत ही मज़े के, बहुत ही टेस्टी। आप इसे सलाद और साथ अचार के साथ खाएं तो बहुत ही मज़ा आएगा। आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़। अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस बटन पर क्लिक करके हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं।